start about patriotism. Who is a true patriot, a true Sachcha patriot? Who is a true patriot? A patriot is a person who has extreme love for his or her own country. A patriot, there were a lot of patriots which developed, which were there in India due to the Indian freedom struggle. They endured this because the English came in the 16th century, they came to India and they invaded, captured, usko hukumat karne aa gaye. By patriotism, I mean the welfare of the people, welfare, well-being, bhalai, people ki bhalai, logon ki bhalai, Indian logon ki bhalai, loyalty, it means loyalty of the highest degree, bahut jyada loyal, honest, chota sa bhi galti nahi, sirf Bharat vasi ke liye, Bharat ki economic ke liye, Bharat ke political structure ke liye, Bharat ka sab cheez ke liye, towards their own countrymen, apne deshvasiyon ke liye. Mahatma Gandhi was a true patriot. He led the freedom struggle with non-violent means. Violence is ladai. Bina ladai jhagde ke, unhone bina kuch apna health ka soche, kis soche, wo Mahatma Gandhi aage badhte jaye, kadam se kadam, sab tarike ke logo ke saath aage badhte jaye. So patriotism ko kaise define karenge? How can we define a patriot? Is a person who has extreme subah sham apne desh ki bhalai ke logon ke liye soch rahe hain, unka development ke liye soch rahe jaye. A person who supports his or her country and is ready to defend. उसको अगर कोई सिक्योरिटी बॉर्डर में आ गया, आपने देखा होगा अभी कारगिल वॉर हुई थी. पेट्रियोटिज्म सिर्फ 1947 में नहीं थी सिर्फ, या 200 साल जब ब्रिटिशर्स, हर जगह पेट्रियोटिज्म डेवलप हो रही है. कारगिल वॉर हुई और फिर और अभी भी आजकल अगर आप ऑनेस्टली काम कर रहे हो, आप एक पेट्रियॉट बन जाओगे. आप अपना काम अच्छे से कर रहे हो, जैसे मैं एक लेक्चरर हूँ, टीचर हूँ, तो मैं अपना ऑनेस्टली काम कर रही हूँ. मेरे को कोई गलती काम नहीं करना, गलत से राइट नहीं करना, उनको समझाना है, बच्चों पढ़ो, होगा. सारे जितने विद्वान, भगवत गीता, वेदा, सब में ये लिखा है, डू योर ड्यूटी एंड लीव द रेस्ट टू गॉड. जब कोविड-19 का पैंडमिक आया, तो इसका मतलब नहीं है हम हू करके बैठ जाएं घर में और कुछ नहीं करें. डॉक्टर्स के साथ कदम का डर जाए, हमें भी कोविड हो जाए, डॉक्टर्स के साथ दवाइयाँ बांटे, लोगों को समझाए, डरना नहीं है. तो डरना नहीं है, डर गया मतलब मर गया. तो जो फ्रीडम फाइटर्स हैं, अगर आप देखेंगे दिल्ली में उधर विजय चौक में, सब ने अपना बरियल है उधर, उनके बड़े बड़े लोग शहीद हो गए, वीर गति हो गए, दे डाइड फॉर द वेलफेयर ऑफ द कंट्री. क्या हम उनको भूल गए? हमारे सारे ग्रैंड पेरेंट्स सब लोग भगत सिंह हैं, वो मैं बाद में अभी बताऊंगी. ऑलवेज अ पेट्रियट पर्सन ऑलवेज वर्क्स फॉर हिज और ओन कंट्री. तो हमको ये देखना है कि पेट्रियटिज्म इज अ वेरी पॉजिटिव एटीट्यूड टूवर्ड्स देयर नेशन. अ नेशन बहुत मुश्किल से बनता है, एक दिन में नहीं बनता. वी गॉट आर इंडिपेंडेंस इन इंडिया इज अ लैंड ऑफ द मार्टर्स. दे हैव एम्ब्रेस्ड गैलोज. गैलोज क्या होगा? फांसी चढ़े हैं, जेल गए हैं. महात्मा गांधी इज ऑल्सो फॉर द आइडियल्स. उनके उद्देश्य के आइडियल्स, उद्देश्य. वेर एवरी ड्रॉप इन द फ्रीडम फाइटर्स ब्लड हैज फॉट नॉट फॉर हिमसेल्फ और हरसेल्फ बट for the nation, for their own country. Globalization. We should work like we have to. Today is a global country. With technology, you can connect, you can get information of the whole world. Is key. We should use global
ग्लोबलाइजेशन पूरा ग्लोबली वी शुड यूज द ग्रोथ वी आर ग्रोथ ऑफ इंडिया इट हैज़ ओपन गेट्स टू द इंटायर वर्ल्ड ऑल द होल वर्ल्ड टेक्स हेल्प फ्रॉम इंडिया whether it is the Vedas, universities or multinational companies are coming up. The universities are all collaborating. Collaborating, ek dusre se interchange of ideas lete. So these opportunities are utilized for the development of a nation. To develop the nation, not for your own individual self, but for the whole country, for the future generations. This is also patriotism. You should contribute to eradicate poverty. When we were totally impoverished, we were poverty stricken after 200 years of British rule. There was a lot of corruption in our country. So patriotism is a person who will govern and who will eradicate, who will like to finish all these things. It is rather believed to be a formality. Now when there is national flag, we are very happy to see the national flag flying on Republic Day and Independence Day, but we should not unnecessary now they don't play it in the cinema halls because there are a lot of disabled people and old people who cannot stand up for a long time and respect the national flag. The national flag resides in the soul of the people of India, said Mahatma Gandhi. India halls nowadays. When I was young, when I was a student of 7th or 8th, hamesha jab picture khatam ho rahi thi, to the national flag janamana gangad di nayak jaya hai shuru hota tha. Par log sab log khade nahi ho sakte because they are old people. And when the movie used to end, the picture used to end, they were in a rush to go home. Now, nobody can instill, koi tumhe zabardasti, chahe judiciary ho, chahe courts ho, zabardasti, patriotism, loyalty towards the nation nahi la sakte. Wo apne aap dheere dheere aata hai. You can't, ye patriotism nahi hai. Hai na? Main patriotism pehen ke aajaun. मैं अमेरिका से आऊँ और मैं इंडिया के लिए पेट्रियोटिज्म ऐसा नहीं होता धीरे धीरे एक फैमिली में भी बच्चों का प्यार धीरे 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 बढ़ता है नाउ फ्रीडम इज नेवर डियर एट एनी प्राइस इट इज़ यू कांट पे द प्राइस इट इज़ द ब्रेथ आपका सा ब्रेथ ऑफ लाइफ अपना ब्रीदिंग है महात्मा गांधी ने बोला था यू कांट पे दिस महात्मा ने ये भी कहा था करो या मरो डू और डाई रविंद्रनाथ टैगोर वॉज वेरी फेमस बंगाली राइटर एंड हिज फेमस पोएम ऑफ गीतांजलि सॉन्ग ऑफरिंग आप ध्यान से सुनिए इंग्लिश की पोएम है मैं हिंदी में थोड़ा समझाऊंगी विद माइंड इज विदाउट फियर जब आपको किसी चीज़ का डर नहीं है वे द माइंड ये दिमाग है एवरीथिंग इट्स ऑल इन द माइंड आप जैसे सोचोगे वैसे ही काम होगा And the head is held high. मैं गर्व के साथ held high, गर्व के साथ pride के साथ अपने सम्मान के साथ और knowledge के लिए मेरे को किसी को पैसा नहीं देना घूस corruption ये सब नहीं है So first line, where the mind is without fear, कोई डर नहीं है कोई डर नहीं अंग्रेज़ क्या कहेंगे मैंने कोई गलती नहीं करी है And the head is held high, हमेशा अपना सिर झुकाना नहीं है held high. ये रविंद्रनाथ टैगोर की पोएम बहुत फेमस है वे द वर्ल्ड हैज़ नॉट बीन ब्रोकन अप इनटू फ्रेगमेंट्स बाय नैरो डोमेस्टिक वॉल्स आजकल आप देखेंगे दादा परदादा तीन चार घर बन गए हैं तीन चार भाइयों के घर बन गए हैं डोमेस्टिक खेत होते थे खलिहान सब एक साथ करते थे और वो भी आजकल छोटे छोटे हो गए तब खेती अच्छी नहीं होती अगर छोटे छोटे आप देखेंगे छोटे छोटे पार्ट कर दो तो फिर आखिरी में रविंद्रनाथ टैगोर गीतांजलि में बोलते हैं लेट माई कंट्री अवेक मेरी कंट्री को जिंदा सोते सोते नहीं काम करना लेट माई कंट्री अवेक मेरी कंट्री को जागृत दो सो लॉन्ग एज यू डू नॉट अचीव सोशल लिबर्टी नाउ डॉक्टर अम्बेडकर
जो वो कौन गरीब थे, वो आदिवासी थे, सोशल शेड्यूल कास्ट थे, तो उन्होंने सोशल लिबर्टी सोसाइटी में सबको, लिबर्टी का क्या मतलब है, सबको आज़ादी, सबको फ्रीडम होना चाहिए, सबको फ्रीडम होना चाहिए, ये सब उन्होंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में प्रावधान दिया. एवरीबडी शुड हैव सोशल, सोशल मतलब सोसाइटी, समाज. लिबर्टी का मतलब उसको लिबर्टी दे, उसको फ्रीडम दे, उसको मेरे को लिबर्टी दो, मुझे पढ़ना है, मुझे लिबर्टी दो, तुम मंदिर में नहीं जा सकते, तुम यहाँ नहीं जा सकते, नहीं, सब जो तुम पढ़ो, अंग्रेज कोई नहीं तुम्हें रोकेगा, आज़ादी के साथ पढ़ो. बी आर अम्बेडकर, डॉक्टर बी आर अम्बेडकर. दुश्मन की गोलियों का हम सामना करेंगे, आज़ाद ही रहे हैं, आज़ाद ही रहेंगे. ये जो विचार चंद्रशेखर आज़ाद ने सब भारतवासी को डाल दिया, उसमें भी हमारा एक रोल है, जिससे हमें फ्रीडम स्ट्रगल मिला, हमें फ्रीडम मिली. सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना, बाजू ही कातिल में है, रामप्रसाद बिस्मिल ने कहा था. तो ये सब चीज़ें, सब लैंग्वेजेस में, सब फ्रीडम फाइटर्स ने एक कल्चर, एक एथॉस, एक क्रांतिकारी के एक माहौल क्रिएट करके और जोश में जोश लेके आगे बढ़ते रहे. द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया जवाहरलाल नेहरू, ही इज़ ऑल्सो नोन एज चाचा नेहरू, वो बच्चों को बहुत प्यार करते थे. सिटीजनशिप का, भारत की सिटीजनशिप का मतलब ये नहीं है कि हम भारत के लिए कुछ नहीं करेंगे, भारत के लिए वी विल डू एवरीथिंग फॉर द सर्विस, वेदर इट इज़ सोशल, सोसाइटी के लिए, इकोनॉमिक के लिए, लॉयल्टी के साथ. और चाचा नेहरू, हिज बर्थडे इज़ ऑन 14th November एंड इट इज़ नोन एज चिल्ड्रंस डे, चिल्ड्रंस डे. और सब बच्चों को उसमें से एक और फंडामेंट, एक वो एक्साइटमेंट मिलती है, वो एक रोज पहनते थे चाचा नेहरू. और ये भी लिखा है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के, 14 साल के बच्चों के नीचे लेबर नहीं कराना, उनको काम नहीं करना. तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, सुभाष चंद्र बोस ने बोला. और उनके साथ साथ ही सब आगे बढ़े. एवरी सिटीजन ऑफ इंडिया मस्ट रिमेंबर दैट ही फर्स्ट ही इज़ एन इंडियन एंड ही हैज़ एवरी राइट इन द कंट्री बट सब ड्यूटीज. अब तुम सब अच्छा खाओ, अच्छा पहनो, अच्छा हॉस्पिटल में तुम्हें फैसिलिटी मिले, पर तुम आप ड्यूटी जा रहे हो टेबल पे और आप स्पिट करो और कुछ काम ना करो, सफाई ना करो और बच्चों की भलाई. सो एवरी सिटीजन फंडामेंटल राइट्स में एवरी राइट, राइट टू फ्रीडम, राइट टू इक्वालिटी के साथ एक ड्यूटी है. देर आर 10 ड्यूटीज़ अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को देखेंगे. सो राइट्स एंड ड्यूटीज़ गो हैंड इन हैंड, अपने साथ साथ चलती हैं. एक उद्देश्य है, आर मीन्स शुड बी एज प्योर एज द एंड. मीन्स मतलब हम जल्दी से रात भर पढ़ के 90% चीटिंग करके 90% लाते हैं. मीन्स मतलब उसका जो रास्ता है, शुरू का रास्ता बिल्कुल ऐसे स्वच्छ, लॉयल्टी प्योर, मतलब स्वच्छ ट्रूथफुल होना चाहिए. जैसे कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ही वॉज द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. तो ये प्राइम मिनिस्टर के नाम और फर्स्ट प्रेसिडेंट, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर का नाम याद रखो, बहुत अच्छा अच्छा बोला है. हम लोग उधर उस समय जिंदा नहीं थे, वो बच्चे तो बिल्कुल नहीं थे, तो इसलिए हमें जानकारी होनी चाहिए. तो पेट्रियट्स थे सब, क्या थे, पेट्रियट्स थे. स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, स्वराज इज माई बर्थ राइट एंड आई विल हैव इट, और मैं इसे लेकर रहूँगा, मैं 90% लेकर रहूँगा. इसका मतलब ये नहीं है कि हम लड़ाई करके चीटिंग करके करेंगे, प्यार से. बाल गंगाधर तिलक ने बहुत अच्छे नारे स्लोगन्स बोले थे. ए पी जे अब्दुल कलाम वॉज अ ट्रू पेट्रियट, ही वॉज द प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया फ्रॉम 2002 to 2007. He worked very hard all his life and was not dependent on anyone. He was an astronaut. He said, "To succeed in your mission,
अगर आपको सफलता चाहिए, अपने जो आपका जो उद्देश्य है, यू मस्ट हैव सिंगल माइंडेड डिवोशन. उसके लिए आपको पूरा डिवोट करना पड़ेगा अपना टाइम, और तभी आपको आपका गोल फोकस होगा. ही वॉज अ ट्रू पेट्रियट. इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारत का संविधान, सब इंस्टीट्यूशन में एक रूल बुक होता है. अगर एक संस्था है, स्कूल है, तो उसके रूल्स लिखे जाते हैं, रूल बुक, स्कूल डायरी या कॉलेज डायरी. भारत का भी एक इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, उसका भी सब रूल्स लिखे गए हैं. उसमें ड्राफ्टिंग कमेटी का मतलब रचना, एक रचना की कमेटी थी, फिर दूसरी आई, ऐसे ऐसे हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बना. अशोक चक्र उसके ऊपर आया है और इंडियन फ्लैग को रिप्रेजेंट करता है. सो द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, सुप्रीम लॉ, पूरे जितने रूल्स रेगुलेशंस हैं उनके जो फंडामेंटल बेसिक वैल्यूज़, पॉलिसीज, प्रोसेसेस, पावर्स और राइट्स एंड ड्यूटीज़. देखो, हमको राइट्स, घर में भी माता पिता भी आपको मिठाई खिलाएंगे, सब कुछ कराएंगे, सब अच्छे कपड़े पहनाएंगे, पर आपका भी कर्तव्य है कि ड्यूटीज़ निभाना, ठीक से पढ़ाई करनी, ठीक से. सो इन द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ऑल्सो यू हैव राइट्स एंड ड्यूटीज़. कॉन्स्टिट्यूशनल सुप्रीमेसी, सुप्रीमेसी सबसे ऊँचा स्थान, कॉन्स्टिट्यूशन का सबसे ऊँचा स्थान इज कन्वेड बाई इट, बिकॉज इट इज़ नॉट इस्टेब्लिश्ड बाई पार्लियामेंट. पार्लियामेंट में एक राज्यसभा होता है, लोकसभा, उसके रिप्रेजेंटेटिव सारे स्टेट्स के होते हैं. तो पार्लियामेंट नहीं, वो रूल बुक है, और उसका जो डिक्लेरेशन है, उसका जो स्टेटमेंट है, वो सबसे पहला प्रियम्बल में दिया गया है. पार्लियामेंट में नहीं, पार्लियामेंट जो रिप्रेजेंटेटिव है इंडिया के लोग, वो नहीं, उसका प्रियम्बल बेसिक है. इंडिया सबसे लॉन्गेस्ट, सबसे लंबी कॉन्स्टिट्यूशन रूल बुक है. देर आर 395 आर्टिकल्स इन 22 पार्ट्स, 8 शेड्यूल्स एट द बिगनिंग ऑफ द डॉक्यूमेंट, सब लिखा हुआ है उसमें. अब कॉन्स्टिट्यूशन आप कहाँ से मिले, आजकल तो नेट का ज़माना है, आप टाइप करेंगे तो मिल जाएगा. बहुत सस्ती किताब है, जैसे रिलीजियस बुक्स, भगवद गीता, सब सस्ती है. अप्रॉक्सीमेटली देर आर 145,000 वर्ड्स मेक द वर्ल्ड्स सेकेंड लार्जेस्ट फंक्शनिंग. मतलब अभी हाँ थोड़े अमेंडमेंट हो गए हैं, पर अभी भी फंक्शनिंग है, स्थगित नहीं हुआ, फिनिश नहीं हुआ, अभी बहुत इम्पोर्टेंस है. सेकेंड लार्जेस्ट फंक्शनिंग कॉन्स्टिट्यूशन. द डॉक्यूमेंट कंसिस्ट ऑफ अ प्रियम्बल, जो सबसे इंट्रोडक्शन टाइप का है, दैट इट कन, उसमें क्या लिखा है कि इट इज़ अ सोशलिस्ट. सोशलिस्ट मतलब सब सोसाइटी के लोग, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, एंड इट इज़ सेक्युलर. सेक्युलर का मतलब क्या है, सारे रिलीजन सेक्युलर. आप प्रियम्बल टाइप करिए टाइप और सब मिल जाएगा आपको. और जस्टिस, सबका जस्टिस मिलेगा, किसी का सोशल जस्टिस मतलब कोई सोसाइटी में, समाज में कोई गलती हो, इकोनॉमिक, बैंक वैंक से रिलेटेड, सोशल, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल. अब ये कैसे बना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारत का संविधान कब और कैसे बना? ऑन नवंबर 26, 1949, ये याद रखिए, जीके में भी क्वेश्चन आता है. इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन वॉज अडॉप्टेड, मतलब जैसे अडॉप्ट करते हैं एक बच्चे को, हमने भी अडॉप्ट कर लिया उसको और उसको सही माना. इट वेंट, और उसका जो पूरा इफेक्ट है, एक बार तो 1949 अडॉप्ट कर लिया, हाँ लीगली आप हमारे देश के कॉन्स्टिट्यूशन हो. द लॉ वेंट इनटू इफेक्ट ऑन January 26, 1950. एज अ रिजल्ट ऑफ द असेंबलीज अप्रूवल, January 26 इज सेलिब्रेटेड एज रिपब्लिक डे. ठीक है, रिपब्लिक का क्या मतलब, री मतलब फिर से, पब्लिक मीन्स अब्राहम लिंकन ने कहा था, इट इज़ फॉर द पीपल, बाय द पीपल, ऑफ द पीपल, लोगों के लिए, लोगों से और लोगों के द्वारा. हम लोग ही वोट करते हैं और लोगों की भलाई होती है, री और पब्लिक के लिए है. और फिर एक डे बना है 26, रिपब्लिक डे, जहाँ पर बीटिंग द रिट्रीट होता है, मार्च पास्ट होता है न्यू दिल्ली में राष्ट्रपति भवन के पास. द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन वॉज ड्राफ्टेड बाई डॉक्टर बी आर अम्बेडकर, हु वॉज अ दलित.
ही वॉज द चेयरमैन ऑफ द ड्राफ्टिंग कमेटी. जैसे एक बुक का ऑथर होता है ना, तीन चार ऑथर होते हैं तो सबसे बड़ा ऑथर को चेयरमैन बोलते हैं. द यूनियन ऑफ इंडिया बिकेम द मॉडर्न एंड कंटेम्प्रेरी रिपब्लिक ऑफ इंडिया आफ्टर द कॉन्स्टिट्यूशन वॉज अडॉप्टेड.